अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूवर्स। एक दफ़ा फिर से अपने सारे प्यारे व्यूवर्स को अपने डिस्प्ले के ऊपर वेलकम करते हैं। एक दफ़ा फिर से जी जैपनीज़ हीटर की वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं। और ये बेसिकली जैपनीज़ हीटर में आप समझ लें कि जो खाली गैस वाले, एक तो इलेक्ट्रिक प्लस गैस हाइब्रिड आपको इस तरह के दिखाए थे, जिसके लिए आपको दोनों चीज़ें चाहिए होती है। बेशक वो 15 वाट का एक ब्लोअर है, इतना बिजली का ख़र्चा नहीं है, लेकिन बाज़ जगहों पे लोड शेडिंग की वजह से, यूपीएस ना होने की वजह से, सोलर ना होने की वजह से लोगों के पास दोनों चीज़ें अवेलेबल नहीं होती। तो ये वाला जो जैपनीज़ हीटर है सेरेमिक यूज़ में, इसको आप सिर्फ गैस से चला सकते हैं, आप एलपीजी से भी चला सकते हैं, आप एलएनजी से भी चला सकते हैं। इसके अंदर तकरीबन 3 मॉडल इस वक्त हमारे पास डिस्प्ले के अवेलेबल है। 813 जो बहुत फेमस मॉडल है इनका, ये वाला जो है, और बाल्टी शेप में इनका 852, ये भी काफ़ी मशहूर मॉडल है सिंगल रूम के लिए। और इसी तरीके से 342 जो ये वाला, ये डबल प्लेट में, तो इसको भी आप आके यहाँ पे देख सकते हैं, खरीद सकते हैं। ये बेसिकली इनकी जो प्राइसेस है बेसिकली ये होती है, जो आप समझ लें इनके कंडीशन के ऊपर इनकी प्राइस होती है कि जी अगर कंडीशन जितनी अच्छी होगी। अब अगर यही हीटर एक जगह के ऊपर मैंने देखा, वो बिल्कुल न्यू था, बिल्कुल आप समझ लें खाली पैकिंग उसकी नहीं थी, वो बंदा उसका 70,000 रुपये बता रहा था, क्योंकि नया 1,10,000 रुपये का है। अब इसकी जो कंडीशन है, ये लग रहा है कि ये यूज़ हुआ है, और कम से कम 3-4 साल ये यूज़ हुआ है, जिसकी पीलेपन से भी आपको नज़र आ रहा होगा। यूजुअली कंडीशन के ऊपर बात है। इस कंडीशन में सेफ्टी डिवाइस के साथ जैपनीज़ हीटर का मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसके अंदर आप न्यू हीटर पाकिस्तानी अगर इस शेप में आप कैनन कर लेते तो 15,000 रुपये का न्यू, तो आप 4 साल 5 साल इस्तेमाल क्यों आप ख़रीदेंगे जी 45,000 का? उसके पीछे एक मिथ है, एक साइंस है, एक वजह है। वो ये है कि ये कच्ची गैस नहीं छोड़ता, सेफ्टी डिवाइस के साथ है, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि कमरे के अंदर गैस नहीं भरता इसके। इन केस फर्ज करें आप वो करते हैं, एक दफ़ा उसको चलाते हैं और फिर इसके बाद गैस चली जाती है और दोबारा आती है, तो फिर इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं होगी, कमरे के अंदर गैस नहीं भरेगी। 45,000 का डिस्प्ले के ऊपर लगा हुआ है, इसको आप यहाँ पे भी आके देख सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। इसके अलावा अपने घर भी मंगवा सकते हैं। इसके साथ साथ जी 852 मॉडल सिंगल रूम के लिए, ये भी यहाँ पे डिस्प्ले के ऊपर अवेलेबल है। ये बहुत अच्छे रेट पे मिल रहा था, 34,000 इसकी प्राइस थी, अभी 2-3 पीछे रह गए। 28,000 इसकी जो प्राइस है वो हमने लगाई है। इसको भी आप यहाँ पे आके देख सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। इसके साथ साथ जो 342 है, ये भी बड़े अच्छी कंडीशन में ये पड़ा हुआ है। हल्का सा ये आपको यहाँ से सामने नज़र आ रहा है, ये भी साफ हो सकता है, हल्का सा ये कलर का थोड़ा सा इसका हुआ, लेकिन ओवरऑल ये बहुत अच्छी कंडीशन में, और फंक्शनल कोई मसला इसके अंदर आपको नज़र नहीं आएगा। तो ओवरऑल ये बड़ी बेहतरीन क्वालिटी में 342 45,000 रुपये का इस वक्त हमारे पास डिस्प्ले के ऊपर लगा हुआ है। इसको भी आप यहाँ पे आके देख सकते हैं, ख़रीद सकते हैं।